इस लाइक पेशेंट शेयर का कमेंट एक्सीडेंट हुआ था। मेडिकल की दुनिया। कोई बाहर वाला कार से मारकर चला गया और ये हमारे अस्पताल में भर्ती हुआ था। इसको ब्रेन में गंभीर चोट आई है और ये बेहोशी की हालत में तुरंत हमने इसे वेंटिलेटर पे लिया और ट्रीटमेंट स्टार्ट किया। आज पेशेंट स्टेबल है लेकिन खतरे से बाहर नहीं है। डॉक्टर न्यूरोसर्जन ने बताया कि ये ज़्यादा समय तक जीवित नहीं रह सकता है, इसका तुरंत ऑपरेशन करना पड़ेगा, लेकिन साथ वालों ने सहमति नहीं दी है। आगे ट्रीटमेंट जारी। इस